المصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں تو اسی بات کی اتباع کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے میرے رب کی طرف سے یہ قرآن کی صورتیں آیات یہ تمہارے رب کی طرف سے دلیلیں ہیں کھلی دلیلیں ہیں اور یہ قرآن اس کی آیتیں صورتیں ہدایت بھی ہیں رحمت بھی ہیں ان لوگوں کے لیے جو اس پر ایمان لائیں اور جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اس کو اور خاموشی اختیار کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے سے پچھلی آیتوں میں فرمایا تھا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا تھا کہ آپ ان کو لوگوں کو دین کی طرف دعوت دیتے ہیں تو اس کے جواب میں ان کی طرف سے آپ کو تکلیفیں پہنچتی ہیں تو آپ درگزر کا معاملہ کریں معافی کا درگزر کا اور جاہل لوگوں کی باتوں کو سے توجہ نہ کریں ان کی طرف اہمیت نہ دیں پھر اگر کبھی شیطان کوئی کچوکا لگائے یعنی غصہ دلا دے تو اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آ جائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہیں اور اللہ سے پناہ مانگیں اور پھر یہ بھی فرمایا کہ تمام جو متقی لوگ ہیں ان کا طریقہ یہی ہے کہ جب بھی شیطان کسی گناہ کا وسوسہ ڈالتا ہے کوئی خیال ان کے دل میں لاتا ہے تو وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں تو ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور اس سے باز آ جاتے ہیں تو ان متقی لوگوں میں سر فہرست چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے سر فہرست وہ ہیں تو فرمایا کہ ظاہر ہے آپ کا بھی یہی طریقہ ہے اور آپ کے علاوہ جتنے بھی متقی ہیں اور اس کے مقابلے میں جو لوگ گناہوں میں مبتلا ہیں شیطان کی پیروی کرتے ہیں ان کے بارے میں فرمایا تھا کہ متقی لوگ تو ایک دم جب اللہ کو یاد کرتے ہیں تو گناہ کے خیال سے باز آ جاتے ہیں اور اگر کبھی ہو بھی جائے گناہ تو توبہ کر لیتے ہیں لیکن جو شیطان کے بھائی ہیں یعنی جن پر شیطان نے قبضہ کر لیا ہے تو وہ ان کو گمراہی میں گھسیٹتا ہی لے جا رہا ہے ان کو واپس مڑنے کی نہیں توفیق نہیں ہوتی اور نہ ہی ان کو توجہ ہوتی ہے یہاں تک جو بات تھی آپ کو تسلی بھی تھی اور ان کا ذکر بھی تھا تو اب جو آیت پڑھی ہے یہ دراصل جواب ہے جو مشرکین کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طرح طرح کے اعتراضات ہوتے تھے ان میں سے ایک اعتراض ہے اعتراض یہ تھا کہ اصل تو یہ تھا کہ آپ کو نبی نہیں ماننا ہے مخالفت کرنی ہے تو یہ وہ لوگ تھے جو مخالفت کرنے والے تھے تو جب مخالفت کرنی ہے تو طرح طرح کے اعتراضات ہیں ضد اور عناد کی وجہ سے تو ایک اعتراض ان کا یہ تھا کہ کبھی کوئی فرمائشی معجزہ مطالبہ کرتے تھے کہ آپ فلاں چیز کر دیں اگر آپ سچے رسول ہیں تو کسی تکلف کے بغیر کہ ان سے آپ کہہ دیں
मौजज़े भी ज़ाहिर होते हैं लेकिन वो भी जब अल्लाह चाहते हैं। तो आप इनके जवाब में कह दें कि मैं इन्नमा अत्तबियो मा यूहा इलैया मिन रब्बी, मेरे रब की तरफ से जो मेरी तरफ वही होती है मैं बस उसकी इत्तबा करता हूँ, मैं उसके मुताबिक चलता हूँ, जैसा हुक्म होता है वैसा। ये बात एक उसूली बता दी कि फरमाइश पर या अपने इरादे से कुछ नहीं होता है, अल्लाह की जब हुक्म होगा तो सब कुछ होता है। जहाँ तक बात है मौजज़े की, तो मौजज़ा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक क्या कई मौजज़े दिखा चुके हैं, कई मौजज़े दिखा चुके हैं उन्हीं लोगों को, और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो है अगर थोड़ा सा भी कोई ज़िद्द नात से हट कर देखे, पर्दे हटा कर, तो वो तो पूरे ही ख़ुद एक मौजज़ा है। मतलब कोई इंसान उन जैसा नहीं हो सकता, ये कोई हम अकीदत मोहब्बत में नहीं कह रहे, ये गैर जानबदाराना अगर तबसरा करें तब भी यही है। इसीलिए जो ईमान लाए ना तो वो फिर देखें वो आपको पागल थे, गर्दनें कटाते हैं, वतन छोड़ते हैं, तो मतलब वो समझ गए कि ये रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं, ये कोई आम इंसान नहीं है, जो कुछ फरमा रहे हैं 100% सच है। तो वो इतने बड़े समझदार लोग, इतने अपने अपने ज़माने के उस जाहिलियत के ज़माने के सरदारों में और अहम लोगों में से थे, जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक हैं, हज़रत उमर फ़ारूक हैं, ये उस ज़माने में बड़े लोगों में थे, अहम लोगों में, अगरचे उम्र कम थी, हज़रत उमर तो बहुत छोटे थे, 27 साल के थे जब ईमान लाया, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक की भी 38 साल उम्र थी, लेकिन वह अपने कबीले के अहम तरीन जो ज़िम्मेदारी थी उसके नुमाइंदा और उसके मतलब अहदेदार वही थे, जो दियात का फ़ैसला होता था उसमें उसके वो थे ईमान, और कितने लोग हैं। तो बहरहाल ये कि आपकी ज़ात आली ख़ुद एक मौजज़ा थी, लेकिन ना माने तो उसके अलावा भी मौजज़े दिखाए। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया कि भाई मैं मेराज हुई है मुझे, आसमानों पर गया हूँ, तो सब लोग इकट्ठे हो गए एतराज़ात करने के लिए ना, तो अब क्या कहें, पहले तो मजाक उड़ाएं कि ये कैसे हो सकता है, लेकिन लोगों को वो तो ये भी किया कि अच्छा आप बताएं बैतुल मक़द्दस में गए थे तो बैतुल मक़द्दस के कितने दरवाज़े, यानी उसके कितने कमरे हैं, उसके कितने सेन हैं, और उसके दाईं तरफ क्या, उसके बाईं तरफ, ये जमा हो गए, तो अभी पता चलेगा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो आप ख़ुद सोचें कि दिन के वक्त आदमी अगर आज यहाँ से अगर असम्बली हाल जाए, कोई जो असम्बली सेक्रेट है कोई जाए, हम में से कोई भी जाए, घूम कर आए वापस आए, तो उससे कोई पूछे तफसील बताओ तो बता सकता है भाई कौन बैठ इतना गौर से देखकर याद करता है, वो एक खाका सा जहन में होता है। और ये सफ़र तो रात को था, लेकिन अल्लाह ताला ने दिखाना था, तो जब उन्होंने पूछा तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि पहले तो घबराहट नहीं हुई, जब इन्होंने ये सवाल किया तो मैं एकदम घबराया कि ये यानी ये झुटलाने का इनको मौका मिलेगा, तो मैं कैसे बताऊँ, बस ज़रा सी घबराहट आई ना तो ऐसे में देख रहा था तो पर्दे हट गए, उस वक्त तो समय में आना मुश्किल था ना, आज तो हमें समय में आ रहा है, स्क्रीन या ये टेक्नोलॉजी आ गई है ना कि किसी उसकी भी ज़रूरत नहीं है, पीछे किसी बॉडी शीशे की, अब ये फ़ज़ा में भी कर लेते हैं, है ना ऐसा, बिल्कुल, तो इससे समय में आ गया ना, तो कहते हैं वो एकदम, अब मैं बता रहा हूँ देख देख कर, तो हैरान हक्के बक्के, एक एक चीज़ बताओ, इतने दरवाजे हैं, उसके फ़लाँ तरफ ये है, उसके फ़लाँ तरफ ये है, उसके फ़लाँ तरफ ये है, तो वो बिल्कुल यानी लाजवाब शर्मिंदा, और फिर और कुछ आया गया नहीं, शैतान ने कहा कि ये बड़ा जादूगर है, फिर ये निकाली बात, तो बड़ा जादूगर है ये, कैसे देखो ये यहाँ से बता रहा है, और ये बात तो सही है, उन लोगों के तो बार बार के सफ़र होते थे, वो तो सब चीज़ें जानते थे। अच्छा कहा कि नहीं कोई और निशानी बताओ हम तब माने, तो रसूलुल्लाह सल्लम ने थोड़ा सा ऐसे तवज्जो की तो रात के सफ़र की, तो दो निशानियाँ और बताई, कहा देखो तुम्हारा एक काफिला जो आ रहा है ना, तो उसका उसका सबसे आगे जो ऊँट है वो इस रंग का है,
और उसका पानी का वो रात को गुम हो गया था, वो तलाश कर रहे थे, फिर उनको मिल गया है, वो जब पहुँचे तो उनसे पूछ लेना। और वो अभी असर मगरिब से पहले पहुँच जाएंगे, जहाँ मैंने उनको देखा है वो फलां जगह थे, तो वहाँ से लेकर यहाँ तक मुसाफत इतनी ही है। इस पर सब ने कहा कि ये तो नकद फैसला हो जाएगा जी, बड़ी अच्छी बात मिल गई है, हम देखते हैं मगरिब तक पहुँचते हैं कि नहीं पहुँचते। एक जम्मे गफीर उस तरफ चला गया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमा दिया, और मासूमियत से जो चीज़ थी, तो बाद मुसलमान थे वो घबरा गए कि भाई क्या बताऊँ, ऊँट वक्त पर पहुँचे ना पहुँचे। तो अब सब लोग जब उस तरफ गए तो देखा कि काफिला सामने आया वही, और आगे वही ऊँट है, और ये दौड़ कर जा कर के पूछा कि अच्छा बताओ रास्ते में क्या हुआ रात के वक्त। तो उन्होंने कहा कि इस तरह से वो हमारा पानी का इसका जो था वो गुम हो गया था, गिर गया कहीं, ढूंढते रहे, बड़ी तकलीफ़ हुई, हम फंसे हुए थे, फिर मिल गया। तो उस वक्त उनमें से बड़ी तादाद में नौजवान मुसलमान हो गए, कहने लगे हमारे बड़े हमें गुमराह करते हैं, ये सच है, वो मुसलमान हो गए कि ये बड़े बड़े लोगों ने अपनी सरदारी की वजह से ये अल्लाह के रसूल की तकजीब करते हैं कि ये कौन बता सकता है, अगर अल्लाह के ये अगर सफ़र नहीं किया, उन्होंने देखा नहीं, उन्होंने कहा ऐसा ऐसा हुआ है, तो अब कैसे हुआ समझ में आए ना आए, इतनी बात है ये यकीनी है कि आगे भी सब सच है, जैसे ये हम नहीं समझ सकते कि कैसे उन्होंने देखा जाते हुए, तो आगे भी हम अगर नहीं समझते हैं तो हमें बगैर समझे ही मान लेना चाहिए कि ये हकीकत है। तो अलगर्ज़ ये है कि वो इस पर मुझे याद आ गया, कोई एक मौजज़ा थोड़ा था, कितने ही मौजज़े देखे उन्होंने आँखों से, फिर नए नए मौजज़ों की फरमाइश कि आप ये मौजज़ा फला मौजज़ा दिखाएं। तो उस पर उसूली जवाब कि आप इनसे ये कह दें कि मैं तो जो अल्लाह की तरफ से वही आती है मैं तो उसकी पैरवी करता हूँ भाई, वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कि तुम कहो तो मैं खुद से कोई मौजज़ा घड़ कर रख दूँ, ऐसा नहीं है। और अगर मौजज़े की ही बात है तो वो तो चलो जो मौजज़े होते रहे तुम भूल गए हो, वाक़यात को लोग भूल जाते हैं, कहते हैं कि वो अभी तो सामने नहीं है ना, तो एक मौजज़ा जो क़यामत तक होगा, फरमाया हादा बसायरु मिन रब्बिकुम व हुदा व रहमा लिक़ौमिन यूमिनून, ये जो कुरान है ये एक मौजज़ा नहीं कई मौजज़ों का मजमूआ है, हादा बसायर, इसकी हर हर सूरत एक मुस्तकिल मौजज़ा है। उस वक्त भी चैलेंज था ना, क़यामत तक चैलेंज है कि इसकी दोनों चीज़ों को सामने रखें, एक तो जो इसके जो इसका जो इसकी ताबीर है, जो इसके अल्फाज हैं, जो मतलब वो इंसान आजिज़ हैं ना, बड़े बड़े अरबी अदीब भी, कि एक ही बात को कुरान के अल्फाज में कहा गया, उसी बात को खूबसूरत से खूबसूरत अंदाज में अल्फाज चुन चुन कर कहें नहीं कह सकते, कहते ऐसे अल्फाज हम नहीं बना सकते, अरबी है ये। और फिर जो इसके अंदर जो इल्मी मजामीन है, तो एक ऐसी शख्सियत इतनी मासूम कि जो 40 साल तुम्हारे अंदर रही है, कहीं पढ़े नहीं, किसी से मिले नहीं, कोई ज़ुबान नहीं जानते, लिखना नहीं जानते, पढ़ना नहीं जानते, ये इल्मी मजामीन कहाँ से निकल रहे हैं, ये मौजज़ा नहीं है। ऐसे ऐसे इल्मी मजामीन हैं, पिछली कौमों के वाक़यात, आइंदा के वाक़यात, और जो उनको पेश आ रही हैं बातें वो सारी, और फिर ये कि इस सब के साथ हक्कानियत की जो बात होती है ना, तो ये कि असल ये है कि शख्सियत के किरदार को देखें, इन सारे मजामीन में पैगाम क्या है उसको देखें, सारे पैगाम का हासिल वो इंसानों को ऐसा बनाना चाहते हैं कि वो इंसान बन जाए, जानवरों की खसूसियत निकल जाए, सारे पैगाम का मकसद ये है, अल्लाह के भी फरमाबरदार हो जाए, यानी खुदा को भी राज़ी करें, मखलूक को भी तकलीफ़ ना पहुँचाएँ, हासिल यही बनता है ना, ऐसे महज़ब इंसान बन जाए, उसके लिए कुछ अकायद हैं, कुछ अमाल हैं, कुछ सारी है, लेकिन दुनिया की ज़िंदगी में सहाबा इकराम ऐसे ही थे ना, जो रसूलुल्लाह सल्लम ने मुआशरा बनाया तो वह ऐसे ही था, वहाँ कोई किसी को तकलीफ़ नहीं पहुँचाता था, तो जीना मरना अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए, जियाद के लिए आ गई अगर तो पहाड़ों से ज़्यादा मजबूत, सब्र का वक्त आ गया अल्लाह के हुक्म के लिए तो पहाड़ों की चोटियों से बुलंद हौसले और सब्र, कुर्बानी के लिए आगे तो किसी चीज़ से कोई वास्ता नहीं, ताल्लुक नहीं, तो उनकी ऐसे बना दिया उनको। तो पैगाम भी देखा जाता है, फिर जिन लोगों जो लोग उनसे मुतालिक हुए उनको देखा जाता है कि उनके अंदर क्या किरदार की क्या बुलंदी है, क्या फ़ायदा उनको हुआ है, कैसे हैं वो। तो जो सहाबा-ए-किराम की जमात थी वो ख़ुद एक मौजज़ा था लोगों के लिए,
इसलिए कि जो सहाबाए किराम थे ना, वो सबसे ज़्यादा अपने वालदेन के, अपने रिश्तेदारों के, चाहे वो काफिर हों, उनके साथ सिला रहमी करने वाले थे सबसे ज़्यादा, चूँकि तालीम यही थी रसूलुल्लाह। और एक साहबी ने पूछा कि, बल्कि औरत ने पूछा कि मेरी वालदा है वो मुशरिका है, तो आती है तो मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है, ईमान नहीं लाती, शिर्क पर है, तो क्या करूँ? फरमाया कि वो तुम्हारी वालदा, उनकी उसी तरह खिदमत करो, तो वालदा का रिश्ता तो नहीं ख़त्म होता, उसी तरह खिदमत, वही अदब, वही, यही सहाबा के कराम का अमल था। तो खुलासा ये कि ये कोई एक मौजज़ा नहीं है, हाजा बसायर, कि ये कुरान करीम को अगर देखो तो इसकी 114 सूरतें हैं, हर सूरत पूरी एक बसीरत, एक दलील, एक मौजज़ा है, अल्फाज के लिहाज से, बंद और ताबीर जो है, फिर उनके अंदर जो इल्मी मजामीन है वो है, फिर इसकी जो तासीर है, असर क्यों है इसमें, यानी असर, असर तो ऐसा है कि जो नहीं भी समझते ना, जो नहीं भी समझते वो भी अगर इसको सुने तो उन पर भी असर होता है, गैर मुस्लिमों पर भी होता है, हैवानों पर भी होता है, कुरान का असर हैवानों पर भी होता है। तो ये सारी चीज़ें वो जो अगर कोई इंसाफ से गौर करे, सोच करे, सोचे तो वो समझ जाए, और अगर किसी ने ज़िद बांधी और नहीं मानना है तो वो तो फिर महरूम है, उसने तो दरवाज़े बंद कर लिए, दिल के दरवाज़े बंद कर लिए उसने, तो इसमें तो किसी का कसूर नहीं है, फिर तो कुछ नहीं जाएगा, ये तो नूर की तरह है ना, तो अगर बर्तन खुला रहेगा तो नूर आएगा, बर्तन उल्टा कर दो तो नूर तो आ रहा है लेकिन अंदर तो नहीं जाएगा। तो जिसने दिल को बंद कर दिया, ढकना लगा दिया कि नहीं मानना है, उसको तो कोई नफ़ा नहीं होगा। तो इसलिए फरमाया हाजा बसायरुम मिन रब्बिकुम, ये तुम्हारे रब की तरफ से दलाइल हैं, मौजज़ात हैं, वहुदाऊँ व रहमतुन, और हिदायत है और रहमत है ईमान लाने वालों के लिए, जो ईमान ले आएंगे तो ये कुरान उनके लिए सरासर हिदायत है और रहमत है, फिर ईमान लाने के बाद इसके अहकाम पर अमल करने के बाद रहमत आएगी उन पर। चुनाचे फरमाया आगे कि इस रहमत से फ़ायदा उठाने के लिए और इस हिदायत से फ़ायदा उठाने के लिए कुछ आदाब हैं, उनमें ये कि इज़ा क़ुरिया अल-क़ुरआनु फ़स्तमिऊ लहु, जब कुरान पढ़ा जाए तो तवज्जो से सुनो, कान लगाओ उसकी तरफ, व अनसितु और खामोशी इख्तियार करो, लअल्लकुम तुरहमून, इसके नतीजे में रहम अल्लाह की रहमतें नाज़िल हों, जब कुरान पढ़ा जाए तो तवज्जो से सुने, तवज्जो से, और खामोशी इख्तियार करें। नमाज में भी यही है, नमाज के अलावा भी जब कुरान पढ़ा जाए, कुछ लोग कुरान सुनने के लिए बैठे तो गौर से सुनना, यानी खामोशी से सुनना ज़रूरी है। खुतबे में भी इसी तरह, खुतबे में चूँकि कुरान होता है, खामोशी से सुनना ज़रूरी है, नमाज में भी तवज्जो से सुनना चाहिए, ऐसा ना हो कि पता ही ना हो कि इमाम साहब ने कौन सी सूरत पढ़ी थी पहली रकत में और दूसरी में कौन सी पढ़ी, तो इसका मतलब ये कि तवज्जो से नहीं सुन रहे, तो तवज्जो से सुनना चाहिए, ये वाजिब है तवज्जो से सुन, तब कुरान नमाज में पढ़ा जाए। इसी आयत की वजह से नमाज में इमाम के पीछे किरात पढ़, किरात भी मना है, कि कुरान जब पढ़ा जाए तो सुने और खामोशी इख्तियार। चुनाचे इमाम वनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद इब्ने हम्बल और इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का एक को यही है कि जब जहरी नमाज़ों में जब इमाम ऊंची आवाज़ से किरात करता है तो पीछे कोई चीज़ सूरह फातिहा पढ़ना भी जायज़ नहीं है, इस आयत का चूँकि हुक्म है सब के नज़दीक। हाँ, अलबत्त जो आस्था नमाज़ें हैं उसमें ये हज़रात कहते हैं कि चूँकि वो अहादीस भी हैं दूसरी तरफ कि उसमें फातिहा पढ़ना बाज़ के यहाँ जायज़ है, बाज़ के यहाँ मुस्तहब है, बाज़ के यहाँ ज़रूरी है, लेकिन इमाम वलीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह दोनों सूरतों में कहते हैं कि नहीं, चूँकि कुरान पढ़ा जाता है, यहाँ कहा गया इज़ा क़ुरिया अल-क़ुरआन, जब कुरान पढ़ा जाए तो इमाम के पीछे चूँकि कुरान इमाम पढ़ता है, और दूसरा ये कि हदीस में
इमाम अहमद बिन हम्बल की मुसनद है, उसमें भी इस हदीस को उन्होंने तखरीज किया है और भी किताबों में कि मन काना लहू इमामुन फ़किरातुल इमामी लहू किरात, कि जिसका इमाम हो इमाम की किरात उसकी किरात है। तो बस किरात के बारे में यह है कि न करें। यह हज़रत इमाम हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है। दूसरे आज़ाद के आए कि सिरी नमाज में पढ़ लेनी चाहिए, फातिहा नहीं छोड़नी चाहिए। और इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की राय मुख्तलिफ होती रही है। एक तो यही है जैसे जमहूर सब कहते हैं, और दूसरी ये कि नहीं, सूरह फातिहा पढ़े, अलबत्ता इमाम को चाहिए कि वो किरात करते यानी सूरह फातिहा में सकता करे। सकता का मतलब होता है वक्फा करे, थोड़ा खामोश हो, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का अगर खामोश हो। मस्जिद नबवी के इमाम शेख हुज़ैफ़ी हफ़िज़ाहुल्लाह वो बड़े लंबे सकते करते हैं। जो नवाकिफ लोग होते हैं वो कहते हैं ये अजीब नमाज पढ़ाते हैं, कहते हैं कि ये क्या है, खामोश हो जाते हैं, सूरह फातिहा ख़त्म करने के बाद लंबा सकता होता है, शुरू ही नहीं शुरू करते। तो उनके यहाँ दो तरीके हैं कि या फिर सूरह फातिहा के दरमियान में वक्फा दो, चूँकि पीछे वाले पढ़ लें, यानी इकट्ठे ना पढ़ें, जब इमाम पढ़ रहा हो तो फिर पीछे पढ़ना जायज़ नहीं है, इमाम खामोश हो तो उस खामोशी में मुक्तदी पढ़ लें, या फिर आखिर में सूरह फातिहा ख़त्म करके वक्फा दें ताकि मुक्तदी जल्दी जल्दी पढ़ लें। ये उन्होंने तरीका बनाया है इसी आयत की, चूँकि साफ वाज़े हुक्म है ना, तो कहीं इसके खिलाफ वर्जी लाजम ना है। तो बहरहाल जो पढ़ते हैं वो भी दुरुस्त है, और जो नहीं पढ़ते हैं आयत की वजह से तो वो भी सही है। कोई झगड़े की बात नहीं है, दीन पर अमल करने के लिए पूरी दयानंदारी से ईमानदारी से अहादीस और सुन को आयात को सामने रखकर, जो हमारे बड़े थे बहुत ऊंचे दर्जे के लोग थे, उन्होंने जो राय हमारे लिए तय की है जिसके साथ चलेंगे जन्नत में जाएंगे, कोई झगड़े की बात नहीं। हमारे बाज़ हज़रात हैं जैसे अहले हदीस हज़रात हैं तो वो ज़रूरी करार देते हैं कि नहीं, फातिहा पढ़नी लाजमी है। ये सिर्फ उनकी राय है, सलफ में से मैंने बताया किसी की राय नहीं कि जब ऊंची आवाज़ से किरात हो तो भी फातिहा पढ़ो, ऐसा किसी की भी राय नहीं। इन इमाम बनीफा, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल वो तो बिल्कुल कहते हैं दुरुस्त नहीं, इमाम शाफी कहते हैं कि सकतात में ही आखिर में पढ़ लें। तो ये है, उनके सामने जो अहादीस हैं उनकी रोशनी में वो करते हैं, वो भी दीन पर अमल करने के लिए करते हैं, अल्लाह के रजा के लिए करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की इत्तबा में करते हैं। तो उनका मामला अल्लाह का मामला है, इसमें बिल्कुल झगड़ा और तंग नजरी नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ें आपस में उम्मत में लड़ने की नहीं, ये तो दीन पर अमल करने की है। किसी की कोई वो तहकीक है, किसी की ये तहकीक है, तो इस वास्ते ये बता इसलिए दिया कि सबका क्या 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 राय है, और सब सही है। ये बात आप पहली दफ़ा सुन रहे होंगे, कोई गलत नहीं है। तो हदीस हैं और आसार हैं, सहाबाए कराम के आयात हैं, लिहाजा इसमें कोई आपस में नहीं करना चाहिए ऐसी, ना सवालात करने चाहिए एक दूसरे से, तुम ये करते हो कि नहीं करते, फातिहा पढ़ते हो नहीं पढ़ते हो, कहते नहीं पढ़ते हो, बुखारी उठा कर ला सलात इल्ला भी फातिहा, ये देखो बुखारी में लिखा, उसको परेशान कर दिया। आम आदमी है कहे अच्छा हदीस में लिखा, ये भी नहीं, ये भी मुनासिब नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। आप करते ठीक, दूसरा जो वो भी एक रास्ते पर है और वो भी किसी मुहक्किक आलिम की राय पर चल रहा है, आप भी किसी की राय पर चल रहे हैं, किसी ने बताया नहीं हदीस है तो इस पर एतमाद किया, तर्जमा भी किसी ने किया उस तर्जमे पर एतमाद किया, तो एतमाद पर ही है सारा मसला। अच्छा है दीन में जिनके बारे में मालूम हो कि वो अहले इलम हैं और दुनिया उनकी शहादत दे और उनके ईमान और तकवा पर एतमाद हो, तो एतमाद पर ही अमल किया जाता है ना, कि जिसको आप डॉक्टर सही समझते हैं, कुछ तजर्बा होता है कुछ लोगों से, तो आप उससे दवा भी लेते हैं और उसकी बताई हुई तजवीज़ पर अमल भी करते हैं। यही अक्लमंदी है, यही दानिशमंदी है, हर शोबे में यही है। इंजीनियर जो बात बताएगा कि ये काम यूँ करना है तो आप कहेंगे ठीक है जी, इंजीनियर साहब ने बताया बस ये सही होगा, ये फितरी चीज़ है। तो दीन में यही चीज़ है, इसी एतमाद का नाम है कि हम हज़रत इमाम बनी रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक पर एतमाद करते हैं, उनके इमाम होने में, कुरान सुन्नत के अजीम तरीन आलिम होने में, उम्मत में किसी को एतराज़ नहीं, सब मानते हैं।
बस काफ़ी है ना अमल करने के लिए। तो इसलिए ये जो कि आयत है, इस आयत की रोशनी में फरमाते हैं कि इमाम के पीछे किरात नहीं करनी चाहिए। फरमाया गया इज़ा कुरी अल कुरआन फस्तमिउ लहू व अनसितु, सही मुस्लिम की रवायत भी है, इन्नमा जुइला लिमामु लियुतम्म बीज़ा कब्बर फकब्बिरु व इज़ा क़रा फंसित, हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से रवायत कि इमाम इसलिए बनाया गया कि ताकि तुम उसकी क्या करो, इक्तदा करो, जब वो तकबीर कहे तो तुम तकबीर कहो और जब वो किरात शुरू करे खामोश हो जाओ। तो बेशुमार चीज़ें, मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि कोई ख़ास मसले की जज्बा पैदा हो जाए, नहीं नहीं, ये इत्मीनान हो कि जिस जो तहकीक है ना, तो जो जिन लोगों की हम इत्तेबा कर रहे हैं, एतमाद कर रहे हैं, तो वो बहुत ऊंची शख्सियत है, इल्म में, अमल में, तकवा में, हर चीज़ में, खशियत में, फ़िक्र आखरत में। तो बस ये काफ़ी है एक मुसलमान के लिए इत्मीनान से वो दीन पर अमल। हाँ, ये पता होना चाहिए कि हाँ जी ये मसला फ़िगानवी में सही है या ऐसे ही, जैसे बहुत सारी कोई हदीस हो तो पता चलना चाहिए कि हदीस है सही तो उस पर अमल है, और जो ऐसा ना हो तो उस पर अमल नहीं करें। इसी तरह कमज़ोर कोई बात ना हो, ये इत्मीनान हो क्योंकि उन बड़े आलिम, उन बड़े इमाम मुहक्किक की बात है तो बस ठीक है। अच्छा, नमाज के अलावा बाकी औकात में जो इसी आयत की रोशनी में कि कुरान अगर जब पढ़ा जाए तो खामोशी इख्तियार करो और सुनो, इसकी क्या हुदूद हैं कि जब भी कोई कुरान पढ़ रहा हो तो अब सब अपना काम काज छोड़ करके कुरान सुनने के लिए आ जाए? बज़ाहिर तो आयत का तेवर तो ये बता रहे हैं, रुख ये बता रहे हैं कि इदा कुरी अल कुरान, जब कुरान पढ़ा जाए तो सब खामोश हो जाओ और तवज्जो से सुनो। तो क्या मतलब कि जहाँ कुरान पढ़ा जा रहा है तो सब काम काज छोड़ दें? तो ये ऐसा नहीं है। मसलन कुछ लोग तलावत कर रहे हैं, फजर में बैठकर करते हैं, तो सब अपनी अपनी कर रहे हैं। अब तो ये तो नहीं कि एक ने शुरू कर दी बाकी खामोश हो जाएं कि पहले इसकी सुन ले फिर हम। तो इस आयत का ये मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है कि जब किसी माहौल में कुरान करीम, जैसे नमाज में हम कुरान करीम इमाम के पीछे सुनने के लिए खड़े होते हैं, वह कुरान करीम सुनाने के लिए पढ़ा जाता है, तो वहाँ सुनना भी है, खामोशी भी उन्हें करनी है। इस तरह अगर कोई ऐसी महफिल बनाएं कि जिसमें कुरान सुनाने के लिए पढ़ा जा रहा है, तो फिर सबको सुनना वाजिब है, फिर बातचीत ना करें। अब अगर कोई अपने तौर पर तलावत कर रहा है या याद कर रहा है, तो वो कोई ऐसी महफिल और मजलिस तो है नहीं कि कुरान, तो वो अपना पढ़ता रहे, दूसरों के लिए कोई लाजमी नहीं कि उसके साथ जाकर बैठ जाए या अपना काम छोड़ करके उसका सुनने लगे। रही ये बात कि वो ऊंची आवाज़ से तलावत करे अगर जिससे आवाज़ जा रही है, तो उसको मना किया जाएगा कि दूसरों को डिस्टर्ब ना करें। कोई सो रहा हो या कोई अपने जिक्र इबादत में मशगूल हो या कोई अपने काम में मशगूल हो, मसलन कोई दुकान में बैठकर ऊंची आवाज़ से तलावत शुरू कर दी, बाजार में लोग भी गुजर रहे हैं, साथ दूसरे लोग भी हैं, तो उसको कहा जाएगा कि इतनी ऊंची आवाज़ से ना करो, आप आहिस्ता पढ़ें। चूँकि लोग फिर अपना काम कर रहे हैं तो एक तरह से बेअदबी होती है, तो उसमें उसके ज़िम्मेदार तुम हो, ना ऊंची आवाज़ से पढ़ो ना लोगों, तो उनको गुनाह नहीं होगा, आप ये कर रहे हैं आपको गुनाह होगा। इसीलिए बिला ज़रूरत देखा होगा आपने कि हमारे यहाँ ख़ास एहतमाम होता है कि ऊपर के स्पीकर रमज़ान में भी ना खोले जाएँ जब हाफिज़ कुरान सुनाते हैं। इसीलिए गली में, मोहल्ले में, घरों में आप लोग अपने कामों में मशगूल हैं, उनको क्यों मुतासर करते हैं? जो मस्जिद का माहौल है उस तक आवाज़ हो, चूँकि लोग कुरान सुनने के लिए ही जमा है, तरावी में, नमाज में। तो ये हो गई दो बातें कि नमाज में तो लाजिम है कि सुने, नमाज के अलावा जो हुदूद हैं कि जब कुरान सुनाने की मजलिस हो तो फिर बातचीत करना और वो करना ये मना है। अपने तौर पर कोई तलावत कर रहा है या कुछ याद कर रहे हैं तो दूसरों के लिए ये नहीं है कि वो अपना काम काज छोड़ करके उनकी तरफ जाए, ये है। तो बहरहाल ये है कि कुरान करीम को गौर से सुनना और समझने का हासिल क्या हुआ, वो तो चूँकि अरबी समझते थे ना, हमारे लिए क्या हासिल है इस पर तो हम अमल कर, ये तीसरी बात बता रहा हूँ इस आयत से मुताल्लिक। हमारे लिए एक बात तो ये जो उनके लिए सबके लिए अव्वल जो सहाबा इकराम थे उनके लिए थी, हमारे लिए भी है कि गौर से सुने और खामोशी इख्तियार करें जब कुरान सुनने के लिए हम बैठें या नमाज में हों
ये तो है ही, लेकिन इसके साथ उनको जो एक फ़ायदा होता था ना, उसके लिए हमें एक अलग काम करना होगा। उनके लिए क्या था कि वो जब गौर से तवज्जो से सुनते थे तो ख़ुद ब खुद कुरान करीम के अंदर उनको गौर व फिक्र होता था, इसके मानी इसके मतलब को समझते थे। ये असल मकसद है कि कुरान को गौर से तवज्जो से सुनो, खामोशी से तुम्हारी दिल की कायनात बदलेगी। तो अब ये है कि कुरान करीम को कभी कभी तर्जमे के साथ उसका मताला करना चाहिए, या जैसे हम ये छोटी सी कोशिश करते हैं कुरान करीम को समझने की, तो इस तरह की मजलिसें मुनाकिद करते रहा करें ताकि कुरान के मजामीन और कुरान करीम के अंदर जो कुछ अहकामात हैं, जो अल्लाह के इरशादात हैं, वो हमें समझ में आए। इसीलिए तो कहा जा रहा है कि गौर से खामोश हो जाओ और गौर से सुनो। मकसद क्या है? तदब्बर करो, गौर व फिक्र करो उस पर। तो गौर व फिक्र हमारे लिए बाकी है। गौर व फिक्र का एहतमाम किस तरह करें? खुद अगर किसी से पढ़ें, तर्जमा पढ़ें, गौर व फिक्र करें, तफसीर पढ़ें, या इस तरह की कोई मजलिस मुसलमानों के ज़िम्मे है कि वो मुनाकिद करें। समझ में आ रही बात कि नहीं? इसलिए कहा जा रहा है ना कि कुरान करीम जब पढ़ा जाए तो गौर से सुनो और खामोश रहो और गौर से तवज्जो से सुनो, यानी उसमें गौर व फिक्र करो। तो जब पढ़ा जाए तो ये उन लोगों के लिए जो समझते थे, तो हम लोग फिर क्या करें? गौर व फिक्र का तो मुतालबा है, ये सबसे है, हर मुसलमान से। तो ये हर मुसलमान की जिम्मेदारी है कि वो इसका एहतमाम करें, कि वो इस तरह का एहतमाम करें कि या तो खुद पढ़े या किसी को कहेगा हमें कुछ कुरान पढ़ कर ना उसके माना मतलब हमें समझाएं। हम चाहते हैं कि अल्लाह के कुरान को के मतलब को समझें कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं। तो ये मुसलमानों की इज्तिमाई ज़रूरत है, फ़र्ज़ है, लाजमी है, ऐसा करें। ये तीन बातें हुई। नमाज में पढ़ा जाए तो खामोशी तो है ही, नमाज के अलावा मैंने हुदूद बता दी। तीसरे नंबर पर कि असल जो इसके अंदर छुपा हुआ पैगाम है वो कुरान करीम के अंदर गौर व फिक्र करना है, इसका हुक्म दिया जाएगा। अगर गौर व फिक्र करोगे तो ये कुरान तुम्हारे लिए हिदायत है, ये तुम्हारे लिए रहमत है, और तुम्हारे ऊपर रहमत नाजिल होगी इसके नतीजे में, इसलिए तुम्हारा दिल रोशन होगा। तो इसको भी हमारी जिम्मेदारी है, इसका अहतमाम करें। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआना अलहमद।